गाइस आज हम करेंगे बजीज सेटअप को पहले जैसा रेडी। देख सकते हैं मैंने रेडी करने में सबसे पहले कैल्शियम ब्लॉक लगा दिया है क्योंकि हनी देने वाली है वापस से अंडे। देख सकते हो आप, हनी देगी वापस अंडे इसका भी। तो चलो करते हैं मटकी को रेडी। मटकी लेते हैं, ये ले ली हमने मटकी। अब ये मटकी लगेगी इस केज के अंदर, तो जल्दी से करते हैं केज के अंदर मटकी को शिफ्ट। तो गाइस रिएक्शन हो चुका है, मटकी लगाते ही चल्लू हनी लग गई जाने मटकी के अंदर। जैसा कि मैंने आपको कहा था ये देने वाली वापस से अंडे, तो जा चुकी है मटकी में। तो इन्होंने तो कर दिया पहले शुरू। अब देख लेते हैं नीचे जो काफ़ी दिन से मटकी के अंदर जा रहे थे, हाथ चेक करते हैं कि इधर अंडे आए या ना आए। देखते जल्दी। गाइस दोनों मिलके बना रहे हैं अपना घोंसला जल्दी से, ताकि अंडे दे सके जल्दी फटाफट से। सकते हैं डिक्किन भी लगा रखा है, तो मटकी काफ़ी बड़ी है थोड़ी, तो इसलिए दिक्कत हो रही है। गाइस इनके तो आ चुके हैं मज़े। और पहले वाले चिक्स देख रहे होंगे आप, इनके चिक्स इन्होंने पहले दिए थे अंडे, उनमें से ये चिक्स निकले हैं। इन्होंने दिए थे 6 अंडे, 6 में से 1 अंडा तो हो चुका था एक्सपायर फूड, यानी कि इसमें बच्चा मर चुका था, तो मैंने उसको फेंक दिया था। बाकी 5 बच्चे बचे थे, जिसमें से 4 बच्चे इधर है, 4 बच्चे दिख रहे होंगे। एक पीले के उधर है, 4 इधर है और एक सामने बैठा है। 5 बच्चे ये वाला रेनबो कलर में, और ये 4। तो गाइस ले लिया दिया, यानी कि इसका मटकी का टिक्किन रख देते हैं जल्दी से केज के ऊपर। मटकी के ऊपर रखते हैं जल्दी से टिक्कन। रख दिया हमने टिक्कन। थोड़ा सा डर गई है, वापस जाएगी मटकी के अंदर। और इनकी थोड़ी सी स्टिक कर देते हैं हम नीचे, करते हैं जल्दी। तो गाइस डंडी तो लगा दी है मैंने, अब इनका लट्टू का भी बंदोबस्त करते हैं, क्योंकि उधर है काफ़ी दूर रहेगा। लट्टू लगाएंगे हम थोड़ा सा पास में, तो खोल लेते हैं लट्टू को जल्दी से, यहाँ से करते हैं अलग। तो गाइस लट्टू निकाल लिया है, अब इसको कर देते हैं जल्दी से इधर की साइड से, यहाँ लगा देते हैं लट्टू को। तो गाइस लट्टू लग चुका है केज में, देख सकते हो मैंने लगा दिया इधर की साइड, ताकि इनको मिले रोशनी और गर्माहट। पर ये कोशिश कर रहे हैं इसको काटने की, ऐसा मैं नहीं होने दूंगा। तो चलो अब जो मैंने इनके केज में लट्टू लगाया था, इसको भी कर देते हैं इससे अटैच। उसके लिए हमें लगेगी 3 पिन, ये रही 3 पिन लगा देते हैं यहाँ पर प्लग में, और कर देते हैं अटैच। तो गाइस केज को कर दिया मैंने आपस में कनेक्ट, और अब तार को भी कर देते हैं आपस में कनेक्ट। ये लगा देते हैं प्लग में और चलाते हैं दोनों को। देख सकते हो फुल सेटअप हो चुका है रेडी। इधर से इनको गर्माहट मिलेगी और इस लट्टू से दोनों को गर्माहट मिलेगी। ये इनके पास आते हैं बार बार खाना मांगने, तो इनको भी एनर्जी मिलेगी, इनको भी एनर्जी मिलेगी। बस फ़र्क इतना है, जो कि मैंने यहाँ पर लगाया है तार, उसको एक कुतरे ना और करंट नहीं आए। पर ये ज़्यादातर उसके पास जा रही है, तो इसको भगाना होगा। तो इसका सेटअप भी मैं कर दूंगा, देख सकते हैं आप बच्चे।
तो गाइस ये था हनी स्काई का मटकी लगाने के बाद का रिएक्शन। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले ब्लॉग में।